हेलो दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं आज हमारे पास एक एलईडी टीवी और ये हमारे पास एलईडी टीवी लगभग 10-12 साल से रखा हुआ है। और इस टीवी के अंदर प्रॉब्लम आ गई, इसका जो स्पीकर है वो काम करना बंद कर गया है। वो स्पीकर है जो वो उससे बिल्कुल भी अच्छी आवाज़ नहीं आती, वो जैसे फटी आवाज़ आती है वैसे आती है। आज हम इसके स्पीकर ठीक करेंगे। चलो देखते हैं हम इसके स्पीकर कैसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहले हम इसको ओपन करेंगे, इसके जितने भी स्क्रू हैं सभी को हम अनस्क्रू कर देंगे। आपको ये बहुत ही ध्यान से करना है, कहीं आप इसको डैमेज ना कर दें, क्योंकि ये पार्ट है मिलने भी नहीं। ये हमने इसका स्टैंड अनस्क्रू कर दिया है। अब हम इसके जो भी स्क्रू है वो यूज़ करें। इसके अंदर केवल 4 ही स्क्रू हैं, वो मैंने चारों इसके स्क्रू हटा दिए हैं। अब हमने इसको ध्यान से इसके कवर को हटाना है, बिल्कुल ही आराम से, क्योंकि इसके अंदर लॉक होते हैं। अगर वो लॉक आप थोड़ा इसमें जोर लगाओगे तो वो टूट सकते हैं, तो आप इसको बिल्कुल आराम से इसको आपको निकालना है धीरे धीरे से। ये देखिए फ्रेंड्स, इसका कवर हट चुका है। अब अंदर से कुछ ऐसा नज़ारा है। इसका एक स्पीकर पहले ख़राब हो चुका था जो हमने निकाल दिया था, लेकिन अब जो एक स्पीकर बचा था वो भी इसका ख़राब हो चुका है। अब मैं आपको बता दूँ इसका कुछ इसके पार्ट्स के बारे में। इसका जो आप देख रहे हैं एल्यूमिनियम के जैसा ये इसका पैनल है, और ये इसका सर्किट बोर्ड है, जिसका कंट्रोलर बोर्ड भी आप कह सकते हैं। आपको इसके अंदर और कुछ भी टच नहीं करना और कोई भी वायर आपको छेड़नी नहीं है। सिर्फ जो स्पीकर वाली वायर है इसको आप यहाँ से निकाल लोगे। यहाँ पे लॉक लगा होता है, इस लॉक को दबा के हम निकाल सकते हैं। और इसके 2 स्पीकर होते हैं। एक स्पीकर इसका हमारा पहले ही ख़राब हो चुका है, जो हमने पहले निकाल दिया। लगभग 10 से 12 साल हमको इसको यूज़ करते हो चुके हैं, तो इसका एक स्पीकर 3-4 साल पहले ख़राब हो चुका था, वो हमने पहले निकाल दिया था। अब मार्केट में दूसरा स्पीकर मिला नहीं था, तो इसलिए हमने लिया नहीं, हम एक ही से काम चला रहे थे। अब हम इस एक स्पीकर को भी यहाँ से खोलेंगे। ये देखिए दोस्तों, स्पीकर के हालात कैसे हो चुके हैं। देखिए यहाँ से बिल्कुल पूरा फट चुका है, आप देख ही सकते हैं, यहाँ से बिल्कुल पूरा फट चुका है। और ये ऐसे स्पीकर इनको रिपेयर नहीं कर सकते हम, इनको रिपेयर करना मुश्किल है। अब हम देखते हैं कि मार्केट में ऐसा स्पीकर दूसरा हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा। हम मार्केट से जाके या फिर ऑनलाइन चेक करेंगे कि स्पीकर हमें मिलता है या नहीं मिलता है। देखिए इसकी स्पेसिफिकेशन आपको दिखाई दे रही होंगी, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे लिखा है 5 वाट और मैक्सिमम 7 वाट 8 ओम का। तो दोस्तों हमने ऑनलाइन भी चेक किया, और हमें ये हमारा जो मॉडल है टीवी का बहुत ही पुराना हो चुका है, इसलिए हमें इसके सेम स्पीकर हमें नहीं मिले। तो हमने ऑनलाइन भी चेक किया, ऑनलाइन भी नहीं मिले, और हम ऑफलाइन हमने हमारी मार्केट में आसपास की मार्केट में चेक किया, वहाँ पे नहीं मिले। लेकिन हमें इसके जैसा ही हमें एक स्पीकर मिला है, जो ऑनलाइन दिखा रहा था 380 रुपीज़ का, लेकिन मेरे को ये केवल 250 रुपीज़ में ऑफ मार्केट से मिल गया है। तो मैं ये जाके ले आया हूँ। अभी हम इसको देखेंगे इसके अंदर अगर ये सेट आता है तो ठीक है, नहीं तो हम इसको बाहर निकाल के लगा देंगे। तो पहले चेक करते हैं कि यहाँ पे ठीक लगेगा या नहीं लगेगा। ये मेरे को 2 पीस मिले हैं 250 रुपीज़ में, तो इसलिए मेरे को ऑनलाइन से सस्ता पड़ गया है। अब मैं चेक करता हूँ कि ये यहाँ पे लग सकता है या नहीं लगेगा। ये देखिए यहाँ पे इसका एक स्क्रू यहाँ पे टाइट हो जाएगा, एक स्क्रू नहीं लगेगा। तो हम क्या करेंगे, केवल एक ही स्क्रू के साथ इसको टाई कर देंगे, क्योंकि ये हिलने वाला नहीं है, कहीं नहीं जाने वाला। तो मैं यहाँ पे इसका एक स्क्रू
ये बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे सेट हो जाएगा एक स्क्रू के साथ। दूसरा स्पीकर भी हम यहीं पे लगा देंगे। ये देखिए दोनों स्पीकर हमारे, और अब हम इसके कनेक्शन कर देंगे। हमें कुछ और, हमें कहीं पे भी हमें टच नहीं करना है, ना ही किसी दूसरी वायर को छेड़ना है। इससे हमारे जो दूसरे कंपोनेंट है वो ख़राब हो सकते हैं। तो चलिए अब इसको हम स्क्रूज को टाइट कर देते हैं। ये हमारा सेट हो चुका है। अब हम इसको वापस से इसका कवर लगा के इसको बंद कर देंगे। अगर आप कहीं मार्केट से इसको ठीक करवाने जाएंगे तो मार्केट वाले कम से कम आपको 500 रुपीज़ यहाँ पे चार्ज करेंगे इसका। आप तो इसलिए आप घर पे भी अपने आप इसको सेट कर सकते हैं। इसके अंदर कोई ज़्यादा काम नहीं होता और ना ही कोई रॉकेट साइंस इसके अंदर आपको लगानी है। लेकिन मुझे लग रहा है कि ये इसके अंदर सेट नहीं बैठ रहे हैं, तो अब हमें कोई दूसरा तरीका इसके लिए अपनाना पड़ेगा ताकि हम इसको सेट कर सकें। हम इन स्क्रू को यहाँ से हटा के यहाँ पे लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ बाहर वाले स्क्रू है वो लगने वाले हैं। लगा दिए हमने, इसको रबड़ को यहीं पे लगा देते हैं। हमें नहीं पता था क्योंकि हम प्रोफेशनल नहीं हैं, हम सिर्फ क्या कर रहे हैं इसको ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि कोई हमारा पैसा बच जाए। छोटे मोटे काम हम अपने आप कर सकते हैं अगर आपके पास टूल्स हैं, तो आप अपने घर के छोटे मोटे काम करके कुछ पैसा बचा सकते हैं।
अब मैं इसको ये हमारा टीवी बन के तैयार हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसकी साउंड टेस्ट करके देखते हैं कि सही बना है या नहीं। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ सीधा साउंड टेस्ट के ऊपर। ये देखिए, के लिए थैंक यू दोस्तों।